नमस्कार दोस्तों, आज आए इस फ्रिज को चेक करने। इस फ्रिज में ये दिक्कत है, हमारे भाई परेशान हो रहे हैं इस दिक्कत की वजह से। इसमें ये दिक्कत है कि इसका जो थर्मोस्टेट है वो डायरेक्ट हो गया, जिसकी वजह से कंप्रेसर बंद ही नहीं हो रहा, कंटिन्यू चलते रहता। हमने देरी नहीं करते हुए फटाफट फ्रिज को खोला, नीचे की ट्रेन निकाली और सामने का कवर निकाला, जहाँ लगाया थर्मोस्टेट उसके पेच वेच खोल कर निकाल लिया, वायरिंग वगैरह खोल खाल के निकाल लिया। यह है पुराना वाला, इस कवर के अंदर लगा हुआ, आप देख सकते हैं। इसको निकालने के लिए पेच खोला और बाहर निकाल लिया थर्मोस्टेट। यह है पुराना वाला थर्मोस्टेट, आप देख सकते हैं। इसको चेंज करना है, हम नया वाला लेके आ गए थे, हमने फटाफट नया वाला उठाया। यह है नया वाला, आप देख सकते हैं। इसको फटाफट उस कवर में लगाया जहाँ लगा था ऊपर, इसके बाद इसके पेंच कसे मस्त तरीके से और लगा दिया जहाँ लगा था फ्रिज में। वायरिंग वगैरह करते हुए एकदम मस्त तरीके से इसको बैठा दिया, सेट कर दिया। उसके बाद इसके पेंच कसने के बाद थर्मोस्टेट सेट किया, चेक किया, कट भी हो रहा है, बढ़िया हो गया है फ्रिज और कूलिंग भी एकदम जबरदस्त कर रहा था। टाटा बाय बाय।